नमस्ते, मेरा नाम है स्वाति और आप देख रहे हैं लल्लन टॉप। 27 दिसंबर को नई दिल्ली में एक सरकारी कार्यक्रम था। इस प्रोग्राम में यमुना की सफाई के लिए कुछ नए प्रोजेक्ट लॉन्च किए जाने थे। यहाँ थे दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल, साथ में केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी भी थे। अरविंद केजरीवाल माइक पर पहुंचे, बोलना शुरू किया। सामने हॉल में बीजेपी के नेता कार्यकर्ता भी मौजूद थे। उनमें से कई खांसने लगे, इसलिए नहीं कि उन सबको एक साथ खांसी आ गई थी, इसलिए कि उन्हें केजरीवाल का मजाक उड़ाना था। केजरीवाल ने ये सब अनदेखा करके बोलते रहने की कोशिश की, लेकिन नकली खांसियां तेज हो गईं। मुख्यमंत्री को रुकना पड़ा। उन्होंने चुप हो जाने की अपील करते हुए कहा, अगर शांत हो जाइएगा तो अच्छा रहेगा। अगर शांत हो जाए तो अच्छा रहेगा। मगर लोग चुप नहीं हुए, खासकर मजाक उड़ाते रहे। मुख्यमंत्री माइक के सामने चुप खड़े उन्हें देखते रहे। फिर मंच पर बैठे नितिन गडकरी की आवाज गूंजी। उन्होंने अरविंद केजरीवाल से कहा, आप शुरू करिए। फिर बीजेपी कार्यकर्ताओं से बोले, जरा शांत रहिए प्लीज, सरकारी कार्यक्रम है, शांत रहिए। आप शुरू करिए, जरा शांत रहिए प्लीज, सरकारी कार्यक्रम है, शांत रहिए, सुनिए पूरा। गडकरी के टोकने पर बीजेपी के लोग चुप हुए। तब जाकर केजरीवाल अपना भाषण शुरू कर पाए। क्या ये मासूम सा कोई हार्मलेस मजाक था? नहीं, ये बदतमीजी थी। अरविंद केजरीवाल को लंबे समय से खांसी की परेशानी रही है, तकरीबन 40-41 सालों से। एक एनाटॉमिकल कंडीशन की वजह से कई बार लार उनकी सांस नली में आ जाती थी। इस वजह से उन्हें अक्सर खांसी रहती थी। एलर्जी के कारण सर्दियों में ये परेशानी और ज़्यादा बढ़ जाती थी। इससे निजात पाने के लिए उन्होंने काफ़ी इलाज करवाया। 2016 में उन्होंने एक सर्जरी भी करवाई थी। बेंगलुरु के नारायणा हेल्थ सिटी में उनके गले का ऑपरेशन किया था डॉक्टरों ने। उससे काफ़ी फायदा हुआ, लेकिन 16 पैसे बीमारी अभी भी ठीक नहीं हुई है। खांसी बहुत तकलीफ देने वाली चीज़ है। बहुत खांसी हो तो सिर दर्द करने लगता है, इंसान खांस खांस कर पस्त हो जाता है। केजरीवाल शौक से तो खांसते नहीं होंगे। किसी की बीमारी का मजाक उड़ाना निहायत बेहूदी हरकत है, फिर चाहे वो कोई भी क्यों ना हो। नितिन गडकरी ने बहुत ज़रूरी सभ्यता दिखाई, अपनी पार्टी के कार्यकर्ताओं को टोका और उन्हें रोका। ये बहुत अच्छी बात हुई। वैसे बीजेपी के लोग खुद के नेताओं की बात आने पर पद के सम्मान का ध्यान दिलाते हैं। कहते हैं इंसान की नहीं तो प्रधानमंत्री के, मंत्री के पद का लिहाज रखो। उन्हें यही बात विरोधियों के मामले में भी याद रखनी चाहिए। किसी की भी बीमारी या कोई शारीरिक अवस्था मजाक उड़ाने की या हंसने की चीज़ नहीं हो सकती। अगर आपको किसी की बीमारी में हंसी दिखती है, हाथ से खोजते हैं आप, तो आप दिमागी तौर पर बेहद बीमार हो चुके हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो हमारा फेसबुक पेज लाइक कीजिए, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हमारा ऐप भी आ गया है, तो हमारे लेटेस्ट खबरों और वीडियोस के लिए आप लल्लन टॉप का ऐप भी इंस्टॉल कर सकते हैं। शुक्रिया।